हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रतीक्षा। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि लॉकडाउन खुल चुका है। कोरोना वायरस के साथ हमारी जंग अभी भी जारी है। तो क्यों ना कुछ ऐसा करें जिससे हमारी खुद की इम्यूनिटी बढ़े, क्योंकि हमारे पास इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ हम कैसे काढ़ा बना सकते हैं सिर्फ घर की चीजों को यूज करके, जिसको हम खुद भी पी सकते हैं, अपने बच्चों को भी पिला सकते हैं। उससे हमारी इम्यूनिटी बढ़ेगी और हमें किसी भी तरह के नॉर्मल सीजनल वायरस से या फिर किसी भी एंटीवायरस से जो हमारी बॉडी में घुसते हैं उसके अगेंस्ट एक प्रोटेक्शन शील्ड मिलेगा। आपकी बॉडी की रोग प्रतिरोधक क्षमता, जिसे हम बोलते हैं बाहर के रोगों से लड़ाई करने की जो बॉडी की पावर होती है, आपकी इम्यूनिटी होती है, वो बढ़ेगी। तो आइए देखते हैं। काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए होगा 5-6 पत्ते तुलसी के, एक बड़ी चुटकी अजवाइन, ये मैंने दालचीनी ली है, ये 8-9 दाने मैंने लौंग के लिए हैं, एक चुटकी हल्दी, ये जिंजर लिया है मैंने, ये मैंने 4-5 दाने लौंग के लिए हैं, ये मैंने लिया है जैगरी गुड़, और साथ ही में मैंने लिए हैं 2 छोटी इलायची। जिसके पास गुड़ नहीं हो वो शहद भी यूज़ कर सकता है। आइए फ्रेंड्स, काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। काढ़ा बनाने के लिए मैंने सबसे पहले लिया है एक पैन में 1 ग्लास वाटर। ये अप्रॉक्सीमेटली 250 ml पानी होगा। अब मैंने ये टूटने के लिए लिया है। इसमें मैंने सबसे पहले डाले अपने लौंग के दाने, उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला दालचीनी, फिर मैंने इसमें डाली है अजवाइन, उसके बाद मैंने डाला काली मिर्च, हल्दी मैं डायरेक्टली इसमें डाल दे रही हूँ, मेरे पास 2 छोटी इलायची के टुकड़े थे, उन्हें भी मैं यहाँ कूटूंगी। तुलसी के पत्ते मैं डायरेक्टली डाल दे रही हूँ क्योंकि अपना एसेंस छोड़ देते हैं। ये मेरे पास जिंजर है, जिंजर को भी मैं यहाँ डाल रही हूँ। अब आप देखेंगे हम सारी चीज़ें ऑलरेडी यहाँ डाल चुके हैं। गुड़ था मेरे पास, मैं गुड़ इसमें डायरेक्टली ड्रॉप कर दे रही हूँ। अब हम इनको अच्छे से कूट लेंगे। हम यहाँ पे इसे दरदरा कूटेंगे। आप चाहें तो मिक्सी का जो छोटा वाला जार होता है आप उसमें इसको क्रश भी कर सकते हैं। हमें इसको बहुत बारीक नहीं करना होता है। आप देख सकते हो मैंने इसको सिर्फ दरदरा किया है और दरदरा करके मैंने इसको डाल दिया है यहाँ पे। हम ये सारी चीज़ें यहाँ पोर कर देंगे। अब हमें इसे अच्छे से खौलने देना है और कम से कम उतनी देर खौलाना है कि इसकी क्वांटिटी रिड्यूस होकर हाफ रह जाए। आप देख सकते हो ये खौल रहा है और ये साथ ही अपना टेक्सचर और कलर भी चेंज करता जा रहा है। अब आप देख सकते हो ऑलरेडी डार्क ब्राउन कलर होने लगा है। आप देख सकते हैं काढ़ा बहुत अच्छे से बॉईल हो चुका है और इसकी क्वांटिटी भी ऑलमोस्ट हाफ रह गई है। तो अब हमें इसको गैस को स्विच ऑफ कर देना है। फ्रेंड्स, अब हम ये काढ़ा लेंगे और इसको हम यहाँ पे स्ट्रेन कर लेंगे।
आप देख सकते हो मैंने 250 ml वाटर लिया था, अब ये यहाँ पूरा हाफ रिड्यूस हो गया है। अब हम क्या लेंगे इसको टेस्टी बनाने के लिए, क्योंकि काढ़ा सुनते हैं हमें लगता है ज़रूर कुछ बिटर होगा। हम अपना लेमन लेंगे। अब मैं लेमन को इस काढ़े में स्क्वीज़ करने जा रही हूँ। आप लेमन अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। मुझे हाफ़ लेमन ही ठीक लगता है। मैंने यहाँ इसको स्क्वीज़ कर लिया है। जिसको और थोड़ा बेटर स्वीट टेस्ट पसंद है वो उसमें शहद भी ऐड कर सकते हैं, पर मुझे ये ऐसे ही पसंद है। आप देख सकते हैं हमारा काढ़ा बनकर रेडी है और ये बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट से फुल है। ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा और आपको तरह तरह के सीजनल और एनवायरमेंटल वायरसेस से लड़ने में मदद करेगा। तो आपको मेरे काढ़े की रेसिपी कैसी लगी और आपको इससे कितना बेनिफिट हुआ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू।